हे एवरीवन, तो अभी मैंने पैरट्स के लिए नया पिंजरा लिया है, तो अभी मैं उसको बड़े पिंजरे में कन्वर्ट करती हूँ। तो लेट्स सी। ये इनका प्रीवियस पिंजरा है और ये काफ़ी पुराना भी था और गंदा भी है काफ़ी, तो इसको हम इस ब्रांड में पिंजरे में डालेंगे। इसलिए इसमें डिफरेंट चीज़ें भी हैं। यहाँ पर आई गेस चूना है, ये नमक की क्या बोला है, इसको नमक है ये। तो या लेट्स सी। मुझे नहीं पता ये लोग मुझे काटेंगे या नहीं, पर लेट्स डू इट। प्रोटेक्टिंग ग्लव्स। मिशन सक्सेसफुल। हेलो, डू यू लाइक योर न्यू हाउस? पर मुझे इस होल को बंद करना है। आई गेस इसको मैं यूँ करूँगी और धागा लगा दूँगी, सही है, क्योंकि ये इससे आराम से निकल सकता है। आई डोंट नो कि ये होल किस लिए है, पर इसको मुझे बंद करना है। तो आई गेस कि मैं धागे से ही बंद करूँगी, वो धागा भी नहीं मिल रहा। डू यू लाइक योर न्यू हाउस? दे आर हैप्पी। मैंने इसको इस क्लिप से सील कर दिया, तो ये फर्नीचर नाउ। सो लेट्स गिव देम सम फूड। Are you happy in your new house? ये तोता है, ये तोती है। तोती बहुत खड़ूस है, बट लिटरली उसकी हवाएं उड़ी हुई हैं। बट आई गेस he is happy. आयशा, आयशा इधर देखो, देखो कुकू को नया पिंजरा आया। आयशा, आयशा, आयशा कुकू को नया पिंजरा। आयशा, आयशा कुकू को नया पिंजरा। आयशा, हाँ आयशा बैठ जाओ, बैठ जाओ, इधर बैठो। आयशा इधर देखो। आयशा, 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 आयशा कुकू का नया घर। आयशा, आयशा,
आयशा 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 शी इज माय नीस। कुकू आयशा कुकू का नया पिंजरा आया। आयशा आयशा नूनू का नया घर आया। यस आयशा भी सो रही थी ना। आयशा को भूख लगी। आयशा मुझे भूख लग रही है। आयशा आयशा मुझे भूख लग रही है। हाँ मैं ये खाऊं ना। हाँ ओके पापा पा कर दो। एक पा कर दो। ये आयशा तोतों को खाना इस तरह देती है। आयशा हाय कर दो। हाय कर दो। हाय कर दो। हेलो हाय। आयशा ऐसा खाना नहीं देता। मैंने इनको ऑलरेडी खाना दे दिया मेरे बच्चे। आयशा आयशा मैं आपकी मम्मा को बोलूँगी फिर। मम्मा बाय। अच्छा एक और दफ़ा हाय बोल दो। हाय हाय। हाँ पानी मैंने पानी दिया ना इनको। फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन आयशा अपनी हर खाला को मम्मा बोलती है। आयशा आयशा ऐसा नहीं खाना डालते बच्चे। So that is end for today's video. Hope you like it. If you do like it, please give a thumbs up, share it and subscribe to my channel. Till then, Allah Hafiz. Allah Hafiz kar do. Tata.